Hi everyone, this is the fifth video on weblogging series, and today I am going to discuss the borehole environment. So what happens is that we are measuring the rock properties. It can be density, it can be travel time, it can be anything, resistivity. So what happens is that we are basically interested in two ideal conditions. The first ideal condition is the when we are measuring the borehole, the formation is not disturbed. Basically, we are measuring a sample of undisturbed formation. So this is the first ideal condition we want, but it is not happening. And the second ideal condition we want that the logging tool should be motionless. Okay, and we are measuring, and we have a sensor of zero dimension. And we are measuring a point sample. This is the second ideal condition. So these both ideal conditions are not met. What happens that when we are measuring or any rock properties, the log is already disturbed because of the drilling activity. And so first ideal condition is not met. And the second ideal condition, in which I have said a logging tool should be motionless, it is also not happening because logging tool, it is continuously in motion. So both these ideal conditions are not met. So that is what it is written here, that wireline logging has a single clearly defined purpose to give accurate and representative data on the physical properties of rock formation and fluid encountered in the borehole. Okay. So, and it should be remembered that we are particularly interested in the rock properties in an undisturbed condition. But the drilling activity in the borehole is the single most disturbing thing that we can do to a formation. So I think right now you have got the point. Basically, kya hota hai ki hame chahiye ki logging environment mein hum basically ye ideal condition hum chahte hain ki jab hum measurement le to jo formation hai wo disturb na ho. बट फॉर्मेशन ऑलरेडी डिस्टर्ब हो चुका होता है बिकॉज ऑफ द ड्रिलिंग एक्टिविटी. सेकेंड, हम ये सोचते हैं कि जब हम मेजरमेंट ले रहे हैं तो टूल मोशन में ना हो, बट टूल तो कंटिन्यूसली मोशन में रहता है. तो वो दोनों कंडीशंस हमारी आइडल कंडीशंस हमें मिलती नहीं है. सो लेट्स मूव फॉरवर्ड. सो देर इज अ थिंग कॉल्ड ओवरबर्डन प्रेशर. सो बिफोर स्टार्टिंग दिस, लेट मी एक्सप्लेन यू. देर आर टू थिंग्स. One is the formation pressure and other is the drilling mud pressure. And basically the pressure environment is a interplay between two elements, the formation pressure and other is the drilling mud pressure. देखो, सबसे पहले दो चीजें हैं, एक है formation pressure, एक है drilling mud pressure. तो drilling mud pressure क्या है? ये जो drilling mud pressure है ना, ये basically because of the depth of the well कह लो या फिर because of the weight of the fluid column, and it depends also on the density of the fluid. Drilling mud pressure is only because due to the depth of the fluid column and density of the fluid. इससे related जो pressure है ना, इसको हम drilling mud pressure कहेंगे या hydrostatic pressure कहेंगे. Okay, और ये formation pressure और drilling mud pressure का balance बेसिकली एक इक्विलिब्रियम सेट होता है जिसको हम लोग आगे डिस्कस करेंगे जब हम लोग इन्वेजन पढ़ेंगे. सो इन दैट केस दैट बैलेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो राइट नाउ जस्ट नो व्हाट इज ड्रिलिंग मड प्रेशर. एंड ड्रिलिंग मड प्रेशर इज बेसिकली ड्यू टू द डेप्थ ऑफ द फ्लूड कॉलम एंड इट डिपेंड्स ऑन द डेंसिटी ऑफ द फ्लूड. ओके, अभी इसको साइड में रखो. अभी हम लोग फॉर्मेशन प्रेशर के बारे में बात करेंगे. तो फॉर्मेशन प्रेशर में सबसे पहली जो चीज हमें डिस्कस करनी है वो है ओवरबर्डन प्रेशर. अब ये ओवरबर्डन प्रेशर क्या है? ओवरबर्डन प्रेशर क्या है? बेसिकली रॉक है, रॉक अपने ऊपर के रॉक्स को सपोर्ट कर रहा है ड्यू टू वेट ऑफ द रॉक दैट इज एट सम पॉइंट. इट इज बेसिकली द प्रेशर दैट ए रॉक इज सब्जेक्टेड टू एट ए गिवन डेप्थ एंड इट इज डिटरमाइंड बाय द वेट ऑफ द रॉक अबव इट. ओके, किसी डेप्थ पे वेट ऑफ द रॉक अबव क्या है, वो जो उससे जो प्रेशर एग्जर्ट हो रहा है दैट इज कॉल्ड ओवरबर्डन प्रेशर. And the formula is rho gh. Okay, and it is also called as geo bar lithostatic pressure, or and the related curve is also known as geo bar or lithostat. So ये overburden pressure हम लोगों ने discuss कर लिया.
सो अभी तक हम लोगों ने क्या क्या देखा? हम लोगों ने देखा एक है फॉर्मेशन प्रेशर और एक है ड्रिलिंग मड प्रेशर। ड्रिलिंग मड प्रेशर के बारे में हम लोगों ने बात कर ली, अब हम लोग फॉर्मेशन प्रेशर की बात कर रहे हैं। फॉर्मेशन प्रेशर में हम लोगों ने ओवरबर्डन प्रेशर डिस्कस कर लिया, अब हम लोग वो प्रेशर डिस्कस कर रहे हैं जो फॉर्मेशन फ्लूड्स एग्जर्ट करते हैं। अब हम लोग वो प्रेशर डिस्कस करने जा रहे हैं जो फॉर्मेशन फ्लूड एग्जर्ट करते हैं, ठीक है। ओवरबर्डन प्रेशर देखा, अब ये फॉर्मेशन फ्लूड जो प्रेशर एग्जर्ट करते हैं उनसे उनके बारे में बात करेंगे। इसी को बोलते हैं नॉर्मल प्रेशर, इसको हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर भी कह सकते हैं। क्या होता है कि फ्लूड द फॉर्मेशन फ्लूड, अभी फॉर्मेशन फ्लूड को ड्रिलिंग मड फ्लूड से कन्फ्यूज मत करना। ड्रिलिंग मड का जो प्रेशर है, ड्रिलिंग मड प्रेशर कह लो, मड प्रेशर कह लो, वो अलग चीज़ है। अभी यहाँ मैं बात कर रहा हूँ फॉर्मेशन फ्लूड प्रेशर की। ऑयल एंड गैसेज है ना, वो कुछ ना कुछ प्रेशर एग्जर्ट करते हैं, तो उनमें एक प्रेशर है नॉर्मल प्रेशर। ओवरबर्डन प्रेशर डिस्कस कर लिया, अब नॉर्मल प्रेशर की बात कर रहे हैं। तो ये नॉर्मल प्रेशर जो है, जो फॉर्मेशन फ्लूड के केस में हम बात कर रहे हैं, इट इज ऑल्सो ड्यू टू द हाइट ऑफ द फ्लूड कॉलम एंड द डेंसिटी ऑफ द फ्लूड। डू नॉट कन्फ्यूज विद द फॉर्मेशन फ्लूड प्रेशर एंड द ड्रिलिंग मड प्रेशर। बोथ केसेज में प्रेशर को कैलकुलेट करने का तरीका सेम ही होगा, बट यहाँ पे फ्लूड की डेंसिटी अलग अलग होगी। अभी फॉर्मेशन फ्लूड जनरली सेलाइन होते हैं, तो यहाँ पे जो हम डेंसिटी यूज करेंगे वो अलग होगा, और मड फिल्ट्रेट यानी मड में जो डेंसिटी है उस वो अलग होगी। तो फॉर्मेशन फ्लूड के केस में जो हम लोग बात कर रहे हैं प्रेशर की, उसे बोलते हैं नॉर्मल प्रेशर। क्या होता है, फ्लूड ट्रांसमिट प्रेशर परफेक्टली, सो द प्रेशर एग्जर्टेड बाय द कॉलम ऑफ फ्लूड इट डिपेंड ऑन द हाइट ऑफ द फ्लूड कॉलम एंड द डेंसिटी ऑफ द फ्लूड। ओके, एंड हाउ यू विल गोइंग टू कैलकुलेट दिस प्रेशर, हाइट ऑफ द वाटर कॉलम एंड डेंसिटी एन अपॉन 10, एंड दैट इज हाउ यू आर गोइंग टू कैलकुलेट प्रेशर एंड विच विल कम इन टू केजी पर स्क्वायर सेंटीमीटर। ये 10 से ये जो डिवाइड कर रहे हैं, बेसिकली ये जो यूनिट है उसको केजी पर स्क्वायर सेंटीमीटर में लाने के लिए किया जा रहा है, तो इसमें कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। सो द नॉर्मल प्रेशर इज डिफाइन एज द हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर, इट इज ओनली ड्यू टू द वेट ऑफ द फ्लूड कॉलम अबव द फॉर्मेशन। ओके, डू नॉट गेट कन्फ्यूज बिटवीन द ड्रिलिंग मड प्रेशर एंड द नॉर्मल प्रेशर विच इज एग्जर्टेड बाई ऑयल एंड गैसेस। सो ओवर प्रेशर क्या चीज़ है? ओवर प्रेशर बेसिकली ये है कि एनी प्रेशर ओवर एबव दिस नॉर्मल प्रेशर, एनी प्रेशर एबव दिस नॉर्मल प्रेशर इज नोन एज ओवर प्रेशर। ये जो फॉर्मेशन प्रेशर, जो फॉर्मेशन फ्लूड प्रेशर एग्जर्ट कर रहे हैं उनके ऊपर जो प्रेशर होगा उनको हम बोलेंगे ओवर प्रेशर है। और ये जो ओवर प्रेशर मिल रहा है वो कैसे मिल रहा है, ये भी अभी हम देखेंगे। पहले ये ओवर प्रेशर कैलकुलेट कैसे करते हैं इसको देख लेते हैं। अब फॉर्मेशन फ्लूड्स जनरली सॉल्टी होते हैं, तो उनकी डेंसिटी क्या होगी, अलग होगी, 1.09 है, और फॉर्मेशन प्रेशर जो हम लोगों ने मेजर किया है वो 350 आ रहा है। अब नॉर्मल प्रेशर कैलकुलेट करते हैं, कैसे कैलकुलेट करेंगे, ऊपर देखा है हम लोगों ने, हाइट ऑफ द वाटर कॉलम इनटू डेंसिटी डिवाइडेड बाय 10। तो हाइट हमें दी हुई है 2500 इनटू डेंसिटी अपॉन 10, हमें कितनी नॉर्मल प्रेशर मिली, 272.5। बट हम लोगों ने जो फॉर्मेशन प्रेशर मेजर किया वो 350 आ रहा है, ये जो एक्स्ट्रा प्रेशर आ रहा है दैट इज व्हाट इज कॉल्ड ओवर प्रेशर। ओके, 350 माइनस 272.5 वी विल गेट 77.5 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, दैट इज व्हाट इज कॉल्ड ओवर प्रेशर। एंड व्हाई ओवर प्रेशर एग्जिस्ट, इट एग्जिस्ट फॉर नंबर ऑफ रीजन, इट मींस दैट द फॉर्मेशन फ्लूड्स आर बीइंग स्क्वीज्ड बाय द सराउंडिंग रॉक्स। ओके, ओके, यू कैन अंडरस्टैंड इट, दिस इज द हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर विच इज कॉल्ड नॉर्मल प्रेशर। एनी प्रेशर अबव दिस इज कॉल्ड, यू कैन सी दिस लाइन विच इज कॉल्ड एक्चुअल फील्ड प्रेशर और ओवर प्रेशर। एंड द मैक्सिमम प्रेशर दैट कैन दैट एन रॉक कैन सस्टेन इज द ओवर बर्डन प्रेशर, और यू कैन ऑल्सो कॉल इट लिथोस्टैटिक प्रेशर। सो एज द डेप्थ इंक्रीजेस द ओवर प्रेशर इंक्रीजेस एंड द फॉर्मेशन फ्लूड सपोर्ट मोर ऑफ द रॉक ओवर बर्डन प्रेशर। ओके, सो ओवर प्रेशर इंक्रीज अप टू एम्पिरिकल मैक्सिमम विच इज कॉल्ड लिथोस्टैटिक ग्रेडियंट। तो ये जो ओवर प्रेशर है मैक्सिमम कितने जा सकते हैं, ये लिथोस्टैटिक प्रेशर के बाहर तो नहीं जा सकते, तो मैक्सिमम जो प्रेशर हो सकता है ओवर प्रेशर के भी ऊपर वो तुम्हारा है
overburden pressure. Okay, but in general, so ये जो मैक्सिमम प्रेशर जो हो सकता है, ये जितना हो सकता है, दैट इज व्हाट इज कॉल्ड लिथोस्टैटिक प्रेशर और ओवरबर्डन प्रेशर, जिसको हम लोगों ने सबसे पहले डिस्कस किया है. सो इफ आई ट्राई टू इलेबरेट दिस इन अ मोर इजी वे, तो जैसे क्या होता है, फॉर एग्जांपल कार की ब्रेक्स का एक एग्जांपल लगा लो. अब कार जब नॉर्मली चल रहा है तो जो ब्रेक्स का प्रेशर है, जिसे उसे तुम फ्लूड प्रेशर से इक्वेट कर सकते हो. नॉर्मली अभी ब्रेक नहीं लगाया गया कार में, जैसे हम कार में चल रहे हैं, तो सपोज सो ब्रेक्स पे अभी जो प्रेशर है वो फ्लूड प्रेशर है, बट व्हेन आप ब्रेक्स को अप्लाई करते हो देन यू आर गिविंग एक्स्ट्रा प्रेशर एंड दैट इज व्हाट इज कॉल्ड ओवर प्रेशर. ओके, तो वो फ्लूड्स पे जो एक्स्ट्रा प्रेशर लग रहा है दैट इज व्हाट इज कॉल्ड ओवर प्रेशर, एंड दैट एक्स्ट्रा प्रेशर कम्स फ्रॉम वेयर, इट इज बिकॉज ऑफ द ओवर बर्डन. मोस्ट वेल दैट आर ड्रिल्ड दे हैव नॉर्मल प्रेशर और दे आर एट नॉर्मल हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर. एज द डेप्थ इंक्रीजेज, एज वी गो डीपर, एज द फॉर्मेशन बिकम मोर कॉम्पैक्ट, देन वी विल सी द ओवर प्रेशर. ओके, सो नॉर्मली एट शैलो फॉर्मेशन देयर इज अ हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर, देर इज नो रॉक स्क्वीजिंग और नो ओवर प्रेशर. डीपर इन टू द सब सर्फेस स्लाइटली ओवर प्रेशर इज इनकाउंटर्ड. When we go deeper into the subsurface, slightly over pressure is encountered. Okay, and there is a slight squeezing. So as the depth increases, so the over pressure increases, and the formation fluid support more of the rock overburden pressure. Okay, let me repeat this. As the depth increases, so the over pressure increases, and the formation fluid supports more of the rock overburden pressure. So you get my point? I think there should be no confusion. If there is any confusion still left, please comment. I will discuss that. And there are so many questions related to overpressure zone. We will see this later. So now let's discuss what is drilling mud. We were talking about so much about mud. Now let's have discussion about it. So why we are using drilling mud? And what is the reason? What is its use? What are the reason why we are using drilling muds? So the first reason is to lubricate the drill bit, so that the drill bit works smoothly. So it doesn't it should not stuck. It should work smoothly. And the second reason is to remove the drill material away from the drill bit and transport them to surface. सो बेसिकली क्या होता है कि हम ड्रिलिंग कर रहे हैं, सो बहुत सारे मटेरियल इकट्ठा हो जाएंगे, तो उनको सरफेस पे लाना भी बहुत ज़रूरी है, एंड दैट इज हैपेंड बिकॉज ऑफ द ड्रिलिंग मड. सो द थर्ड वन इज टू काउंटरैक्ट द फ्लूड प्रेशर इन द रॉक टू स्टेबलाइज द वेल बोर. आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट द फ्लूड इन द फॉर्मेशन फ्लूड आर बेसिकली एट सम प्रेशर, एंड टू काउंटरैक्ट दैट, बेसिकली टू बैलेंस दैट, देर इज द मड डेंसिटी प्रेशर. ओके, एंड क्लूलिंग ऑफ द ड्रिल बीट and preventing the hole from collapsing inwards. What happens is that the fluids, the formation fluids are at some pressure, and if there is no drilling mud, what will happen? The formation fluid will collapse into the well bore. For example, let us say if we are drilling without any drilling fluid, what will happen? There will be a situation called blowout. So one of the situation can be, generally we always use drilling mud, but what happens if we are not using drilling mud? What happens is that there is a situation of blowout. What happens is that if we are drilling, if let us suppose there is a condition that we are drilling without a drilling fluid, so the formation fluids which are at some pressure already, they will spurt out into the formation, and to prevent this we should use drilling fluid. If someone asks you why we are using drilling fluid, basically in the mud fluid, why we are using it, the reason would be to prevent the situation of blowout. Okay. And it is quite obvious that the drilling mud pressure that counteracts the drilling mud pressure, which is due to the weight of the drilling mud in the borehole at a given depth,
that counteracts the fluid pressure in the formation and prevents blowout. Okay. So what happens is that this mud pressure is always slightly higher than the formation fluid pressure. We will see the reason later. देखो क्या होता है कि हमने वो नहीं ड्रिलिंग मड प्रेशर से जो तुम्हारा फॉर्मेशन प्रेशर था उसको बैलेंस कर लिया, बेसिकली उसको काउंटर एक्ट कर दिया. बट एक सिचुएशन ऐसी आ सकती है जहाँ पे ओवर प्रेशर जोन है, उस केस में हम क्या करेंगे, फिर ब्लू आउट की सिचुएशन बन सकती है. सो फिर उस सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए हम जो ड्रिलिंग मड प्रेशर है उसको हमेशा स्लाइटली हाइयर रखते हैं फॉर्मेशन फ्लूड प्रेशर से. ओके, इफ समवन आस्क यू व्हाई वी कैप्ट द ड्रिलिंग मड प्रेशर always higher, slightly higher than the formation fluid pressure. So this is the reason, because एक situation ऐसी आ सकती है, so एक situation ऐसी आ सकती है जहाँ पे over pressure encounter हो सकता है. उस case में अगर हमारा drilling mud pressure already higher है तो एक तरह से एक safety के लिए हमारे ये बहुत ही ज़रूरी होगा, necessarily एक safety होगा कि हम ऐसा रखें, अपने drilling mud pressure को higher रखें. So अब हमारा जो मैट प्रेशर है अगर वो स्लाइटली फॉर्मेशन प्रेशर से ज़्यादा है, सो व्हेन द मैट प्रेशर इज ग्रेटर देन द फॉर्मेशन फ्लूड प्रेशर, दिस सिचुएशन इज कॉल्ड ओवर बैलेंस्ड, द वेल इज सेट टू बी ओवर बैलेंस्ड. बट ये जो फीचर है ना, इसमें ये बात ध्यान रखनी कि मैट प्रेशर को हमेशा हम स्लाइटली हाई रखते हैं, ऐसे नहीं कि बहुत हाई होता है, स्लाइटली हाई होता है. तो वेल होता है वो स्लाइटली ओवर बैलेंस्ड होता है. ओके, so in the next class I will discuss invention and we will look forward what is invention and what are its uses, what are its effect. We will see in the next class. Okay, thank you.